ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وصحاب سيدنا ومولانا محمد وازواج سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه ارشاد الهي बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि करीमल सर दरुद्लम भेजते हैं इसलिए ऐमान वालों तुम भी हजूर की बारगाह में दरुद्लाम के नजराने भेजा करो ये अल्लाह ताला और मलाइका का वजीफ़ा जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में आया माह रबी अल्क शरीफ बायस तख्लीक का दो जहाँ के ताजदार शफी मुजनबी आलमीन, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल् वसम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी विलादत बात की खुशी गुज्त साढ़े चौदह सौ साल से इसी तरह मुसलमान मनाते चले आ रहे हैं इरशादे इलाही है फामा बेमत रबी का फहदस के अल्लाह की नमतों पर शुक्राना अदा करो चर्चे करो उस नमत को आम करो तो हजूर से बड़ी नमत कोई नहीं इसको हम ईद मिलादलनबी कहते हैं कि इसके सदक़े ईदालफितर मिली ईद अजहा मिली ये ना होती तो ना ईद उल फितर होती ना ईद उल अजहा होती ना कुरान होता ना इस्लाम होता ना ईमान होता हजूर के सदके ही ये तो तो कायनात बनी।, बनी इको कम कर दो इरशाद इलाही है लकत कान लकुम फी रसूल अल्लाह उस्वतु हसना के बेशक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है जिंदगी गुजारने का इस पर अगर हम चलें तो कोई वजह नहीं कि हम कामयाब ना हों हजूर की ज़िंदगी एक बेहतरीन नमूना है जिस पर हम चलते हुए कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं हजूर दुनिया में त्रेसठ साल गुजार कर गए त्रसठ साल ज़िंदगी में हजूर ने पूरा निज़ाम हयात समझाया बतलाया और सिखाया आज का दौर बेचैनियों का बेसकूनीों का अफरा तफरी का दौर है हर इंसान परेशान न दिन को चैन न रात को चैन बेसकूनी इंसान को समझ ही नहीं आ रहा कि ज़िंदगी का मकसद क्या है हम जिंदगी गुजार नहीं रहे जिंदगी भुगत रहे हैं और भुगती कैद जाती है सज़ा भुगती जाती है वजह उसकी ये हुई कि हम दीन से दूर होते चले गए जब हम दीन से दूर हुए, तो सुकून हमसे दूर हो गया बेसकूनी इंसान का मुकद्दर बन गई हर वो काम जिससे नबी क़रीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया वो मुसलमान कर रही हैं हर वो काम जो रसूल वसल्लम को तकलीफ दे वो मुसलमान करने में मसरूफ़ अमल है ना कुरान का ख्याल ना हदीस का ख्याल जिंदगी का मकसद सिर्फ पैसा रह गया दीन ईमान खुदा रसूल सब कुछ बन गया है पैसा कोई माने न माने है ही ऐसा क्यों कि प्रॉपर गाइडलाइन नहीं कोई रहनुमाई नहीं कहीं से हमने तरबियत नहीं ली जैसा मुआरा था हम वैसे ही बन गए माशरे में ज हालतें थीं अफरा तफरी थी इंतशार था वो सारा कुछ हमारे अंदर डेवलप हो गया हम जिस माशरे में रहे जिन घरों में हमने परवरिश पाई वहाँ भी यही रवाज था कि जाहलीत में उलझे रहो चुगली गीबत हसद भुगल मुनाफ़त जैलसी अनापरस्तियाँ ज़ात पात कौम कबीले बरदरियाँ ये सारा कुछ जो है ये जब इंसान पैदा होता है तो अपने इर्द गिर्द ये देखता है तो देखा देखी वो भी बदी खलाक हो जाता है वो देखता है कि बड़े गालियां निकालते हैं वो भी गालियां निकालनी शुरू कर देता वो देखता है कि बड़े जो हैं ये दाढ़ियाँ रख के झूठ बोलते हैं उसको भी आदत पड़ जाती है बड़े कहते हैं बच्चे को तू सिगरेट ना पी खुद पीते हैं तो बच्चा कहता है ये कोलोफेल में तज़ाद है तो हमने अपनी ज़िंदगी पर गौर फिक्र करना है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु वसल्लम ने फरमाया और राशि वलमतशी किलाम फिर नार रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला दोनों जहन्नमी है तो क्या रिश्वतें ली नहीं जा रही रिश्वतें ली भी जा रही हैं रिश्वतें दी भी जा रही हैं और इस्लामी मुल्क के अंदर मुसलमान रिश्वतें दे रहे हैं मुसलमान ले रहे हैं ला ला मोहम्मद रसूल्ला पढ़ने वाले यहाँ पर अल्लाह रसूल की चलती नहीं है मुँह पर सफ़ेद दाड़ियां रख के कहते हैं मैं नमाज़ पढ़ लू फिर आपका काम करता हूँ और रिश्वत जेब में डाल लेते हैं तो जहाँ अल्लाह रसूल का ख्याल ना हो एहसास ना हो कोई खौफ ना हो तो फिर उन उनषरों के अंदर अल्लाह की रहमतें दूर हो जाया करती हैं जिंदगी आमद बराए बंदगी जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी ये ज़िंदगी जो है ये बंदगी के लिए है और बंदगी किसको कहते हैं पांच वक़्त की नमाज़ हरगिज नहीं नबी करीम अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारा दिन मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक हर चीज़ से ज़्यादा मेरे साथ मोहब्बत ना हो जाए घर बार बीवी बच्चे माल दौलत हर चीज़ से ज़्यादा जब तक मेरे साथ मुहब्बत ना होगी तुम्हारा ईमान ना मुकम्मल है यहाँ सवाल पैदा होता है कि हजूर ने यह क्यों नहीं फरमाया कि जब तक अल्लाह से मुहब्बत ना हो उस वक़्त तक दिन मुकम्मल नहीं होता क्या फरमाया जब तक मेरे साथ मोहब्बत ना हो जाए तो साबित क्या हुआ हजूर की मोहब्बत ही अल्लाह की मोहब्बत है हजूर की अतात ही अल्लाह की अतात है अति अल्लाह वती रसूल हुक्म क़ुरान है कि अतात करो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की सवाल ये पैदा होता है अल्लाह की अतात कैसे करें अल्लाह को ना हमने खाते देखा ना अल्लाह को हमने शादी करते देखा ना कारोबार करते देखा अल्लाह को हमने सिर्फ अल्लाह की बातें सुनी हुई हैं अल्लाह का कोई पता नहीं है नबी पार वसल्लम की कदस उन्होंने सब कुछ करके दिखाया कारोबार कैसे करना है हुक्मरानी कैसे करनी है एक अच्छा बाप कैसे बनना है तिजारत कैसे करनी है अदालत कैसे कायम करनी है फैसला साजी कैसे हर शोबे के अंदर मुकम्मल गाइडलाइन रहनुमाई मौजूद है हजूर की ज़िंदगी मुबारका सीरत तैयबा इस पर अगर हम अमल करें तो हमारे माशरों के अंदर ये जो बिगाड़ है ये ख़त्म हो सकता है हमारा रोना क्या है हमारा रोना सिर्फ ये है कि यहाँ दौलत की कमी नहीं यहाँ अल्लाह की दी हुई हर नेमत मौजूद है मगर यहाँ पर अल्लाह रसूल के निजाम का नफाज नहीं है दिलों के अंदर ईमान नहीं उतरा भी हम र परस्ती की दुनिया में उलझ गए पता है कि मरना है रोज जनाजे पढ़ते हैं कुल साते में होते हैं उसके बावजूद इंसान हट धर्मी पे लगा हुआ है इसकी रीजन क्या हुई गुलाम फरी नफ्स पलीत पलीत लो पलीत ना ये जो हमारा दुश्मन हमारे अंदर बैठा हुआ है नफ्स ये हमेशा बुराई का हुक्म देता है ख्वाहिशात पैदा करवाता है एक ख्वाहिश ख़त्म होती है दूसरी आ जाती है पूरी एक किताब ख्वाहिशात की जो है ज़िंदगी में इंसान के सामने खड़ी होती है और वो पूरी नहीं होती कि ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है तो अलिया कामिल बुज़ुर्गान दीन सूफिया अतकिया असफिया गौस कुतब अब्दाल सूफ़ी मज़जू, कलंदर ये अहमुल्ला जो है इनकी ज़िंदगी का जब हम मतलब करते हैं तो हमें वहां पर प्रैक्टिकल नज़र आता है किरदार नजर आता है करेक्टर नजर आता है वो बोलते कम हैं, करते है करते ज्यादा है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अच्छा इस्लाम साहबा ने पूछा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अच्छा इस्लाम कौन सा है आपने फरमाया किसी के में था हजूर कहेंगे नमाज किसी के में था कहेंगे हज किसी के कुछ किसी के कुछ हजूर ने फरमाया सबसे अच्छा इस्लाम है दूसरों को खाना खिलाना क्या फरमाया दूसरों को खाना खिलाना अब ये खाना खिलाना जो है ये बड़ा मुश्किल काम है एक बंदे को बंदा रोटी नहीं खिला सकता सरकारी यादाद शुमार के मुताबिक हजरत दादा गंज बख्श अली के लंगर में रोज़ाना तो एक लाख इंसान फैजियाब होता तकरीबन एक लाख इंसान जो है वो लंगर खाते हैं ये अल्लाह शान है अल्लाह सखी है तो अल्लाह अपनी सिफत सखावत अल्लाह को अता फरमाता है उनके आस्थानों पर जाए ख़ानकाहों पर जाए तो वहां पर लंगर जारी है लंगर का कंसेप्ट चौदह सौ साल से चला आ रहा है करोड़ों अरबों डॉलर रोजाना खर्च आता है लंगर के ऊपर ये ख़ानकाहों का जो लंगर शरीफ है नबी पाकल्ला का लंगर पूरी दुनिया में जारी नक्शबंदिया हो कादरिया हो चिश्तिया हो निजामिया हो सोरवरदिया हो कोई सा भी सिलसिला हो उसमें लंगर को खास अहमियत हासिल है तो इनके पास सबसे अच्छा इस्लाम है ये नहीं पूछते कि तू कौन है तेरा मजहब क्या है तेरा फिरका क्या है ये फरमाते ये कहते हैं कि भी ये अल्लाह की مخلوق है ये काबिलए इhtiram है सबको दस्तरखान पे बिठाओ और लंगर शरीफ इनको खिलाओ ये क्या है अल्लाह किसी से नहीं पूछता कि तेरा मजर क्या है तू हिंदू है सिख है ईसाई है मुसलमान है वहाबी है देवबंदी अल्लाह सब को रिजक दे रहा है जब अल्लाह तमीज़ नहीं करता रिस्क देने में सहावत करने में तो हम कौन होते हैं ये छोटी छोटी जो है वो तंग नज़रिया पैदा करें इस्लाम वतल का दर्श देता है नबी पाक वसल्लम ने अपनी जान के दुश्मनों को माफ फरमा दिया नजरान के ईसाइयों का वफद आया तो हजूर ने मस्जिद नबी के अंदर मेहमान नवाजी फरमाई अपने हाथ से दस्तरखान के ऊपर खाना रख रहे हैं साहबा ने कहा यारसूल अल्लाह सल्म हमें हुक्म दें आपने फरमाया नहीं ये मेरा जो वफद गया था जाशी के दरबार में वहाँ जो मेहमान नवाजी हुई तो मैं अपने हाथ से जो है खिदमत करना चाहता हूँ ये जो मिसाले हैं ये जो वाक्यात हैं ये ईमान को ताज़ा करने के लिए हमने रसूल पाक सल्लम की सीरत को सिर्फ पढ़ना नहीं है समझना नहीं है प्रैक्टिकल लाइफ में लाना है इसको अप्लाई करना है अपनी जिंदगियों के ऊपर जब तक ये नहीं करेंगे तो बुखारी शरीफ हो मुस्लिम तिलमजी इब्ने माज़ा, सुन्ने नसाई सुन्ने अबू अब मिश्त शरीफ और तमाम हादसे जो कुतब हादसे मुबारक हैं ये सारी सिर्फ बातें हैं बड़ी बड़ी अच्छी बातें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हुई हैं उनका मजमुआ ये किताबें हैं जब तक इस पर अमल नहीं होगा तो ये किताबों में लिखी हुई बातें ही हैं कुरान मजीद में बड़ी बड़ी अच्छी बातें लिखी हुई जब उस तक उसको हम प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं लाएंगे तो बस वो किताबों में बातें ही हैं अल्लाह ने फरमाई हुई बातें कुरान है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाई हुई बातें अहदीस से मुबारका अब इसका करना क्या है इसको कोशिश करें अपने ऊपर नाफज करें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी को गाली नहीं दी कोशिश करें उनके लक्ष्य कदम पे चलने के हजूर की सुन्नत जो है वो ये है कि आपने कभी किसी की गीबत नहीं की चुगली नहीं की झूठ नहीं कहीं भी बोला दुश्मन भी आपको सादक और अमीन कहते थे दुश्मन जो थे वो भी इस बात पर एग्री थे तस्लीम करते थे कि आप सच्चे हैं सादिक हैं अमीन है शराफत की इंतहा है। उनके सामने रसूल सारा कुछ देखा था और 40 साल की उम्र में जब ऐलान नबूवत फरमाया तो सब इस बात पर सोचने लगे कि जिस बंदे ने सारी जिंदगी झूठ नहीं बोला उसकी ये बात भी झूठ नहीं हो सकती तो फिर हजूर पर ईमान भी लाए और उनके मिशन का हिस्सा भी बने तो ये जो मिशन मोहम्मदिया था जो हजूर मसरूफ़ अमल रहे वो क्या था वो यही था कि वो छोटी सोचें घटिया सोचें जहालत वाले अंदाज उन सब को ख़त्म करना था और ख़त्म करवाया आपने मसावत पैदा की अमीर बंदा जो है वो गुलाम जो था वो उनके साथ नहीं बराबर में बैठ सकता था गुलामों को हकीक समझा जाता था बेटियां पैदा हो जाती थी तो जिंदा दफन कर देते थे मार देते थे कत्ल कर देते थे इसको बुरा समझा जाता था सारी जहालतें उस अरब के माशरे में पाई जाती थी तो हजूर ने आकर वो सारा कुछ ख़त्म करवाया हजरत बिलाल को ख़रीदा सैदना सिद्दीकी अकबर रजील्ला तू ने पैसे देकर यहूदी से उनको खरीद कर हजूर की बारगाम पेश किया तो जब हजूर ने अजान का हुक्म दिया तो हजरत बिलाल से कहा कि तुम खाना काबा की छत के ऊपर चढ़ो हजरत बिलाल काबे की छत पर खड़े हैं तो पूछा कि यार रसूल जब मैं अजान देता हूँ तो मेरा मुँह किबला शरीफ की तरफ होता है तो अब काबा जो है वो तो मेरे पैरों के नीचे है अब मैं मुंह किधर को करूं तो हजूर ने यह नहीं फरमाया के ऊपर को मुंह करके अजान दो क्योंकि अल्लाह ऊपर है आसमानों पर हजूर ने फरमाया कि बिलाल काबा तुम्हारे सामने नहीं है तो क्या हुआ काबे का काबा जो तुम्हारे सामने खड़ा है अपना मुंह मेरी तरफ कर लो हजरत बिलाल ने हजूर की तरफ रुख किया और अजान शुरू की हजूर ने तवाफ शुरू कर दिया काबे का हजूर तवाफ़ करते जा रहे हैं और हजरत सैदना बिलाल हफी अजान दे रहे हैं जिधर जिधर हजूर जा रहे हैं ऊपर ऊपर काबे के घूम रहे हैं और हजूर की ज्यारत कर रहे हैं ये क्या है इसको समझना है हमने कि नबी करीम वसल्लम की जिंदगी हजूर का अदब हजूर की मोहब्बत ये सारा असल इस्लाम है हजूर की मोहब्बत को अगर दीन में से निकाल दिया जाए तो पीछे कुछ नहीं रह जाता सहाबा राम नबी पाक वसल्लम का लुआबे दहन खा जाते थे मुंह पे मल लेते थे तब्र उनका ये कॉस्मेटिक्स का सामान था और फिर वो जो तबर्रुक है ये अल्लाह का थूक तो नहीं था ये थूक किसका था अल्लाह के हबीब का अल्लाह के हबीब की मोहब्बत अल्लाह के हबीब की कुर्बत ये अल्लाह की ही कुर्बत है हजूर ने अपना रुआब तहन कड़वे कुएं के अंदर फेंका दो मीठा हो गए ठीक है अब सवाल ये पैदा होता है हजूर सब कुछ बताकर गए करके दिखा कर गए उस पर चलना हमने है फिर काम इकबाल लगी मिलम्मत फरमाते हैं